एक्चुअली नहीं तो मम्मी में आज बन जा रही कुछ बहुत ही डिलीशियस डिश, तो उसकी रेसिपी चेकआउट करिए और उसको जरूर ट्राई करिएगा। तो गाइस हमने यहाँ पे 250 ग्राम चिकन, इसमें हम डालेंगे 1 टेबलस्पून ब्लैक पेपर पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, लाल मिर्ची पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और कॉर्नस्टार्च और 2 टेबलस्पून मैदा। इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए कि मिक्स हो चुका है। इसको 1 घंटे के ढक के रख देंगे, फिर इसको बाद में फ्राई कर लेंगे। ये देखिए गाइस कितने टेस्टी लग रहे हैं। गाइस अब हमारा तेल गरम हो गया, इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज बारीक कटी हुई, इसको ब्राउन नहीं करना है। फिर इसमें डालेंगे कैप्सिकम, सॉस, और सोया सॉस 1 टेबलस्पून ओनली, केचप, चिली सॉस, और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर, और अब हम इसमें डालेंगे कॉर्नस्टार्च का घोल। इसे मिक्स कर लेंगे। और जैसे देख सकते हैं इस कंसिस्टेंसी पे आपको जो है इसमें डालना नमक, और इसमें डालेंगे अपना चिकन। अच्छे से delicious chicken Manchurian is ready. Do check out this recipe and do try it. Till then, meet you next video. Like, share, subscribe to my channel. Bye bye. वीडियो अच्छा लगा और रेसिपी अच्छी लगी इस वीडियो पे लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।